नमस्कार दोस्तों, आपको स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल एक ऑनलाइन पार्ट में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके पूर्वी चंपारण डिस्ट्रिक्ट मोतिहार में एक कार्यपालक सहायक से जुड़ी इंपॉर्टेंट नोटिस निकाली गई है। जैसे कि आप लोग पूछ रहे थे कि आपका पूर्वी चंपारण डिस्ट्रिक्ट में किस चीज़ का एग्जाम होगा। आपका एडमिट कार्ड लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, लेकिन वहाँ पर कुछ नहीं बताया गया था। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपका टाइपिंग एग्जाम होगा और हम आपको बता दें टाइपिंग एग्जाम की डेट भी अनाउंस कर दी गई है एक ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग। तो चलिए हम उस नोटिस को दिखाते हैं। तो आपको नोटिस डाउनलोड कर लेना है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर और यहाँ से हम डायरेक्ट नोटिस को ओपन कर लेते हैं। नोटिस ओपन करेंगे, कुछ इस तरह की आपकी नोटिस रहेगी। दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया है एज पर डायरेक्शन इट इज टू इन्फॉर्म यू दैट, मतलब यह है आपको लोगों को इन्फॉर्म करने के लिए है कि द टाइपिंग टेस्ट ऑफ फॉर द पोस्ट ऑफ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट 2018 विल बी कंडक्टेड फ्रॉम, यहाँ पर दिया गया है आपकी डेट दिया गया है दोस्तों 19/11/2018 टू 5/12/2018, यानी आपका जो एग्ज़ाम चलने वाला है 19/11/2018 से 5/12/2018 तक चलेगा। 19 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच आपका टाइपिंग एग्ज़ाम चलेगा दोस्तों। तो आपको आप ये नोटिस का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे दोस्तों आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।